जेब लगानी दिखाएंगे गाइस। ये हमने जो आपको दिखाई थी स्टार्टिंग में, बेल्ट में जो हमने ये लगाया है, जो हमने ये आपके दिख रहा होगा जिसमें ये थोड़ा सा मुंह खुला हुआ है, इसमें हम जेब लगाएंगे, आपको दिखाएंगे। और जो ये गैपिंग है वो आपको बेल्ट से जो आसन होता है, बीच की जो सिलाई होती है उसके 8 इंच छोड़ के ही हम इसको गैपिंग करेंगे। और अब हम इसमें दिखाएंगे आपको, आओ देखिए। बेल्ट सलवार को हम ऐसे उल्टा ही रखेंगे, बेल्ट हमारी नीचे की साइड रहेगी और ऊपर हम ऐसे जहां हमारी प्लेटें हैं वहां हमारी प्लेटें रहेंगी। फिर हम इसको ऐसे, ये हमारा 15 इंच का कम से कम आप इसको ले लीजिए, रोक ले थोड़ी सी। इस कपड़े को हम 18 इंच लेंगे। 18 इंच लेने के बाद हमने इसको 6 इंच ऐसे फोल्ड